अस्सलाम वालेकुम। ठीक हो? आज हम करते हैं सैमसंग FRP 1 के लिए कोई सा भी मॉडल होगा। एक क्रेडिट में आपको दो मोबाइल आप कर सकते हो। ठीक है, ये टूल है, ये गूगल से भी मिल जाएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा, वहाँ से आप टूल को डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, तो एक क्रेडिट आपको कितने का मिलता है वो व्हाट्सएप पे आप मुझे बताओगे। कोई सा भी मॉडल, ये अलग अलग मॉडलों के हिसाब से नहीं है, अलग अलग मॉडल में अलग अलग वो हो जाएगा प्राइस नहीं। यहाँ पे सबसे पहले सैमसंग ड्राइवर, यहाँ पे जो डिवाइस आ गई वो सिलेक्ट करना है, उसके बाद सीधा 0.5 क्रेडिट पे क्लिक कर लो। ठीक है, आई थिंक मेरे हिसाब से एक फ़ोन आपको 50 रुपये तक पड़ जाएगा FRP। ठीक है, तो एक क्रेडिट भी डाल सकते हो, 100 भी डाल सकते हो, जितना मर्जी डालो। तो आईडी बनानी है सबसे पहले, फुल वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वो देख लेना, और कमेंट बॉक्स में भी पहले मैंने करके रखा, वो देख लेना कैसे आईडी बनानी है इस पे। ठीक है, तो ये देख लीजिए, पहले एक क्रेडिट था, अभी 0.50 क्रेडिट हो गया, 1 क्लिक से हो गया। कोई सा भी मॉडल हो 1 क्लिक से आप कर सकते हो, कोई भी एंड्रॉयड। ठीक है, जो मर्ज़ी हो। तो बहुत सारे भाई बोल रहे थे हमारा नहीं हुआ, क्योंकि उनके PC में ड्राइवर का इशू था। जब ड्राइवर सही हो गया, फिर सिलेक्ट किया पोर्ट सैमसंग का, हो गया 1 क्लिक से। ठीक है जी, तो उम्मीद करूँगा ये वाली वीडियो क्लिप थोड़ी बहुत हेल्प हो रही होगी। प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ प्लीज़ शेयर कर लेना। भाई हो ना, अपने व्हाट्सअप स्टेटस रख लो प्लीज़। ओके दोस्तों, लव यू, अल्लाह हाफिज़।